बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, ट्रस्ट मी। सबसे फर्स्ट जो कंप्लीट करेगा उसको मिलेंगे 5000 रुपीज कैश। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। वैसे अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो गुड मॉर्निंग नहीं है, मतलब अभी शाम हो रही है, 6 बज रही है। लेकिन जब मैं ये वीडियो अपलोड करूंगा तो सुबह होगी 9 बजे। तो इसलिए गुड मॉर्निंग गाइस। आज एक चैलेंज वीडियो होने वाला है। तो चैलेंज क्या है वो आपको स्लोली स्लोली पता चल जाएगा। लेकिन उसके पहले आई एम नॉट सो आदर्श, एंड अगर आप लोग न्यू हो इस चैनल पे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करो। स्मैश दैट सब्सक्राइब बटन राइट नाउ। तो गाइस हम लोग आज कर रहे हैं नूडल्स चैलेंज। मैंने लाया ये टॉप रेमन के नूडल्स क्योंकि ये ज्यादा स्पाइसी है ऐसे मैंने सुना है। तो ये मैगी बनाने का श्रेय मैं दूंगा मेरी भाभी को। थैंक यू सो मच। तो अभी टाइम है स्पाइसी करने का। I think this much is enough. I think मैगी is ready. बहुत ज़्यादा स्पाइसी दिख रही है, दिखने में तो लाल लाल हो गई है पूरी। मुझे लगता है पहले ये मेरे को ट्राई करनी चाहिए। है स्पाइसी बट मुझे नहीं लगता चैलेंज की जितनी स्पाइसी है। थोड़ी स्पाइसी करने की जरूरत है। बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, ट्रस्ट मी। एंड आई रियली डोंट थिंक ये पूरा होगा। स्पेशली मेरा जो बड़ा भैया जो कंपटीशन में, आई रियली थिंक सबसे फर्स्ट आउट वो होगा। सो द थिंग इज कि हम लोग तीनों को, हमारे पास 3 कॉम्पिटिटर है। दिस वन I'm Abhishek. You can call me Majestic. Architu Katamai. Hey guys, I'm Neha, aka Nax. Hey guys, I'm Arman Jain and you can call me anytime. आप लोगों ने देख लिए तीनों को। तो अभी मैं कंपटीशन में नहीं हूँ, क्योंकि अगर मैं कंपटीशन में रहता हूँ तो मैं ही जीतूंगा। आई नो, क्योंकि मैं कुछ भी करके जीत सकता हूँ, राइट? आर यू रेडी? तो देखो रूल्स ये है कि आप तीनों को एक एक बाउल मिलेगा। एंड ऑल्सो आपको मैंने पानी भी दिया हुआ है। आपको पूरा कंप्लीट करना है। सबसे फर्स्ट जो कंप्लीट करेगा उसको मिलेंगे 5000 रुपीज कैश। एंड ऑल्सो आपके पास सिर्फ एक चांस से पानी पीनेगा। देख के क्या लगता है अरमा, क्या है, कितनी सही है? It's nothing for me, bro. समझ आएगा वो तो कल सुबह। 1 2 3 गो। चबाना भी है, ओके? ऐसे ही नहीं कि ऐसे ही छोड़ दो। जो भी है आप ही के भरोसे। कोई मुझे बाद में नहीं बताएगा कि मेरा पेट खराब हो गया। अभिषेक इज इन द लीड। मुझे नहीं लगा था अभिषेक थोड़ा भी खाएगा, लगता है इसने पर्सनल ले लिया। मुझे नहीं लगता अरमान की तू तेरे बड़े भाई से हारना चाहेगा। मुझे नहीं लगता भाभी जी आपको आपके हस्बैंड से हारना है। How can you eat so fast? Yeah, no. अरमान ने अपना पहला चांस खत्म कर दिया। अरमान अभी पानी नहीं पी सकता। फर्स्ट अभिषेक है, फर्स्ट इज अभिषेक। अभी भी हमारे पास सेकंड प्लेस है। अरमान इज द सेकंड विनर एज ऑलवेज। भाभी जी आप हार चुके हो। हिंदी में बोलना है, जो भी बोलना है। क्या हुआ? माथे पे चढ़ गई। पहली बार अभिषेक जीता है। यू वोंट बिलीव बट मैंने सच्ची कहा था सबको कि अभिषेक विल नॉट टेक दिस चैलेंज। ये बीच में क्विट कर देगा। यू ब्रोक माई ट्रस्ट एंड यू वॉन। Mama Dindra is no quitter. I'll keep it in my caption. So follow me on Instagram at @notsoothers. Left or right? Left. This is a winning amount. Hey, चोर आ गए। मंदिर खुला नहीं कि चोर आ गए। My birthday is coming soon, Abhishek birthday. और कोई खाने के पैसे दे रहा हो तो बुलाना मत। So guys, thank you so much for watching this vlog. I hope कि आप लोगों को ये vlog पसंद आया होगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमको कमेंट सेक्शन में बताना। एंड कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या चैलेंज वीडियो आप देखना चाहोगे नेक्स्ट टाइम।
With that said guys, I am not so Adarsh and I will meet you in the next video. Bye. Like the video. Yay!